महाराष्ट्र में सच में जन्नत देखना हो तो इस पॉइंट पे आओ। मुंबई से 1 घंटा ड्राइव करके हम आए हैं इस लोकेशन पे, और जो व्यू और जो वेदर बना है इस लोकेशन पे आप कभी भूल नहीं पाओगे। बिल्कुल क्राउड फ्री प्लेस है। इसके सामने कसौल फैल है और सामने एक बहुत बड़ा वाटरफॉल है ना, ग्रीनरी है, इतना पीसफुल व्यू है। और यहाँ पे बैठ के इतना चिल और इतना पीसफुल लग रहा था कि ऐसा लग रहा था इधर ही रुक जाए, आज घर पे ही नहीं जाए, इधर लिटर ना करे। इसका लोकेशन दे दूं क्या?